कोमल चांदनी के नीचे एक शांत गांव सोता है, जिसकी सादगी दुनिया से अछूती है। शांत वातावरण में युवा चांदनी को अपने पुराने पतंग झुमरू के साथ क्षणिक खुशी मिलती है, जो रात के शांत रंगों के खिलाफ रंग का छींटा है। फिर भी एकाकीपन का एक साया उसकी चंचल आत्मा को गहरा कर देता है, क्योंकि वह शांत रात में साथ की लालसा करती है। उसकी एकाकीपन गहराता है। पतंग अब भी उसके दिल में शांत दुहक को दर्शाता है। चांदनी के घर के अंदर एक अंतरंग आमने सामने की मुलाकात होती है। चांदनी झुमरू को देखती है। उसकी आंखों में लालसा स्पष्ट है। वह चाहती है कि झुमरू बात कर सके, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की लालसा करती है। चांदनी झुकती है। उसकी आवाज प्यार से भरी हुई है। झुमरू, काश तुम बोल पाते। कोमल नजर से चांदनी कहती है, तो मैं तुम्हें बताती कि तुम सबसे अच्छी पतंग हो। चांदनी के घर के सामने झुमरू को एक अदृश्य शक्ति से अचानक हिला दिया जाता है। वह तनावग्रस्त है। उसकी इंद्रियां तेज हो जाती हैं, जैसे कि किसी तत्काल अनसुनी बुलावा का जवाब दे रहा हो। झुमरू की आवाज हवा में गूंजती है, तो कहो, मैं तुम्हें सुन सकता हूं। चांदनी पीछे हट जाती है, झुमरू के अचानक हुए प्रकोप से हैरान। चांदनी झुमरू को घूर रही है, अजीब घटना को समझने की कोशिश कर रही है। विशाल गांव के खेत में झुमरू अकेला खड़ा है, जो सूरज की सुनहरी चमक से नहाया हुआ है। वह घूमता है। उसकी निगाह चांदनी पर टिक जाती है। उसकी आंखों में एक मौन निमंत्रण। जैसे ही झुमरू बोलने की तैयारी करता है, हवा शांत हो जाती है। उसके शब्दों में अनकहे सत्यों का भार होता है। मैं केवल उन्हीं से बात करता हूं जो चीजों की असली सुंदरता देख सकते हैं। उनके शब्द हवा में लटके हुए हैं, जो अदृश्य को समझने की चुनौती और निमंत्रण है। रात की शांति में चांदनी गहरी नींद सोती है। झुमरू उसके पास में सोया हुआ है। चांदनी के मन में एक रोमांच दौड़ता है, क्योंकि वह असंभव का सपना देखती है। एक पतंग जो बोलती है। अपने सपने में झुमरू की क्षमता की वास्तविकता उसे अभिभूत कर देती है। अविश्वास शुद्ध आनंद के साथ मिल जाता है। बात करने वाले पतंग का अद्भुत रहस्य चांदनी के सोते हुए मन को अविश्वसनीय खुशी से भर देता है। झुमरू आकाश के विशाल विस्तार में उड़ता है, चांदनी को एक स्वर्गीय महानगर की ओर ले जाता है। वे ऊंचे चढ़ते हैं, नरम बादलों की परतों को भेदते हुए, अलौकिक प्रकाश में नहाए हुए। चांदनी चमकदार आकाश में घूमते हुए लुभावने दृश्य पर आश्चर्यचकित होती है। झुमरू आकाश के शहर की ओर बढ़ता है, जो स्वर्ग के बीच आशा की किरण है। आकाश का शहर खुलता है। पतंगों का एक कैनवास हवा में रहस्य फुसफुसाता है। बादल विचारपूर्वक बहते हैं। उनके आकार विशाल विस्तार में विचारों की तरह बदलते हैं। नीचे रोशनी टिमटिमाती है और घूमती है। चमक का एक बैले ऊपर के आकाशीय नृत्य को प्रतिबिंबित करता है। मैं चकित हूं। चांदनी आकाश के शहर अजूबों के क्षेत्र पर टकटकी लगाती है। एक जीवंत घोषणा ने उसका ध्यान खींचा। पतंग रेस फेस्टिवल शुरू होने वाला है। प्रत्येक पतंग अपने उड़ान मित्र के साथ जोड़ी जाती है, जो स्वर्ग में उड़ान भरने के लिए तैयार है। पतंगें भव्य दौड़ के लिए तैयार होते ही आकाश रंगों के बहुरूप दर्शक से भर जाता है। उसे रोमांच होता है, क्योंकि वह उस तमाशे का अनुमान लगाती है जो होने वाला है। शहर के आसमान में पतंगें स्वतंत्र रूप से नृत्य करती हैं। उनके जीवंत रंग एक स्पष्ट दृश्य चित्रित करते हैं। झुमरू बूढ़ा और मौसम से प्रभावित ऊपर चढ़ने के लिए संघर्ष करता है, जो अपने युवा साथियों से उपहास का शिकार बनता है। पतंगें झुमरू के चारों ओर घूमती हैं। उनकी ताने मारने वाली चीखें हवा में गूंजती हैं। यह कबाड़ पतंग क्या उड़ेगी। झुमरू हवा के खिलाफ संघर्ष करता है। उसके फीके रंग युवा पतंगों के जीवंत रंगों के विपरीत हैं। आकाश एक क्रूर हवाई बैले के लिए एक मंच बन जाता है, जिसमें झुमरू युवा ताने के तमाशे में अनिच्छुक कलाकार के रूप में होता है। आकाश शहर के स्वर्गीय विस्तार में चांदनी की दृढ़ पकड़ झुमरू के हाथ पर कस जाती है। उसके शब्द अटूट विश्वास के साथ गूंजते हैं। तू मेरा हीरो है। उसकी आवाज गूंजती है, और हीरो कभी शेप पर नहीं, हौसले पर चलता है। उस पल उसके शब्द आंतरिक शक्ति का एक स्पष्ट चित्र चित्रित करते हैं, जो मात्र शारीरिक रूप से परे है। दौड़ एक फटे हुए आकाश के नीचे शुरू होती है, जहां प्रकृति का क्रोध सर्वोच्च होता है। तेज हवाएं स्काई सिटी से गुजरती हैं,
उन सभी की परीक्षा लेती हैं जो प्रतिस्पर्धा करने का साहस करते हैं। बिजली आकाश को चीरती है, नीचे के तमाशे पर एक अजीब चमक डालती है। एक तूफानी तूफान उतरता है जो शहर को अपने भंवर में निगलने की धमकी देता है। आकाश का शहर हमले के तहत कांपता है। महत्वाकांक्षा और तत्वों के बीच एक युद्ध का मैदान। अराजकता के बीच रेसर आगे बढ़ते हैं। तूफान की ताकत के खिलाफ उनका दृढ़ संकल्प अडिग रहता है। आकाश के शहर में पतंगें बेतरतीब ढंग से नाचती हैं। उनके धागे एक अदृश्य शक्ति द्वारा खींचे जाते हैं। हवा गरजती है, प्रकृति की अशांति की एक सिम्फनी। जैसे पतंगें इसकी निरंतर शक्ति के खिलाफ संघर्ष करती हैं। झुमरू उत्सुकता से भरी आंखों से अराजक बैले के ऊपर अपनी पतंग छोड़ने की तैयारी करता है। झुमरू के चेहरे पर शरारती मुस्कान फैल जाती है, क्योंकि वह घोषणा करता है, अब दोस्ती को थोड़ी उड़ान देते हैं। कलाई के एक झटके से झुमरू अपनी पतंग को उड़ाता है, जो अशांत आकाश के खिलाफ रंग का एक जीवंत छींटा है। झुमरू देखता है, उसका दिल उम्मीद से उड़ रहा है, क्योंकि उसकी पतंग हवाई नृत्य में शामिल हो जाती है। दोस्ती का प्रतीक उड़ान भरता है। आकाश के शहर की पृष्ठभूमि के खिलाफ चांदनी रस्सी छोड़ती है, जो सांस लेने की स्वतंत्रता का एक क्षण है। झुमरू अब मुक्त होकर हवा में बेतहाशा घूमता है, एक तमाशा जो उम्मीदों के खिलाफ है। भीड़ स्तब्ध होकर देखती है। उनके चेहरे झुमरू के हवाई प्रदर्शन पर विस्मय और अविश्वास के मिश्रण को दर्शाते हैं। अंतिम विजयी चक्कर के साथ झुमरू जीत का दावा करता है। उसकी असंभव उपलब्धि साकार होती है। असंभव को प्राप्त किया जाता है, क्योंकि झुमरू दौड़ जीतता है, जो उसके कौशल और साहस का प्रमाण है। चांदनी गर्व से देखती है। उसका दिल झुमरू की अप्रत्याशित जीत पर खुशी से भर जाता है। आकाश का शहर अपने यात्रियों का मौन स्वागत करता है। इसके रंग सूरज के नीचे जीवंत हैं। एक अकेला पतंग दिखाई देता है, जो शहरी कैनवास के खिलाफ चमक का एक छींटा दृश्य में बहता है। पतंग फुसफुसाती है, उसकी आवाज शांत शहर में गूंजती है। यह रूप नहीं है, बल्कि आत्मा है जो उड़ती है। शहर सुनता है। इसके शांत पतंगों ने बहते हुए संदेशवाहक के शब्दों को सोख लिया। सूर्य लंबी छाया डालता है, शहर के शांत जागरण को उजागर करता है। उड़ान की भावना रूप नहीं, हवा में नृत्य करती है, जो आकाश के शहर में फुसफुसाया गया एक वादा है। सूर्य की नजर के नीचे चांदनी नाजुक ढंग से झुमरू को छत से सुरक्षित करती है। उसकी उंगलियां सावधानी से नाचती हैं, यह सुनिश्चित करते हुए कि इसके नाजुक धागे स्थिर हैं। सुनहरी रोशनी में धूल के कण घूमते हुए वह परिश्रम करती है। उसके चारों ओर छायाएं खेलती हैं। चांदनी झुमरों से फुसफुसाती है, मैं नहीं चाहती कि तुम फिर से उड़ जाओ, अब तुम मेरी याद बन गए हो। उसके शब्द शांत हवा में गूंजते हैं, एक वादा और एक याद आपस में गूंथी हुई। झुमरू धीरे से मुस्कुराता है, उसकी आंखों में यादों की दुनिया झलकती है। वह सोचता है, और यादें कभी नहीं टूटती। ऊपर एक हल्की पतंग धीमी हवा में नाचती है, अनकही कहानियों का एक मूक संदेशवाहक। पतंग नाचती है, हवा में फुसफुसाते हुए। हर चीज की एक कहानी होती है, अगर आप अपने दिल से देखते हैं।